थे फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जैसे आप अपने जो होता है व्हाट्सअप से वीडियो कॉलिंग कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद आवाज़ नहीं जा रही है, नहीं आ रही है, इस तरह से फ्रेंड प्रॉब्लम आ रही है। जैसे देखते हैं फ्रेंड, हम जैसे कॉल किए थे तो हमारे यहाँ से कॉल जा रहा है और उसके ऊपर से जैसे हम बात कर रहे हैं तो हमारा आवाज़ नहीं आ रही उधर से। और आप अपने जो होता है व्हाट्सअप को इस तरह से यूज कर रहे हैं और आप में प्रॉब्लम आ रही है, तो बिल्कुल आसान तरीके से अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकेंगे। इसके लिए फ्रेंड अपने मोबाइल के मेनू बार को ओपन करिएगा। मोबाइल के मेनू बार को जब ओपन करेंगे तो यहाँ से देखते हैं आपको शो करेगा सेटिंग। इस सेटिंग ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से स्क्रॉल करके आपको नीचे जाना है। जैसे नीचे जाएंगे तो यहाँ से आपको शो करेगा जो देखते हैं यहाँ से एप्स का ऑप्शन, यहाँ से एप्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस एप्स ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको सर्च करना है। जैसे देखते हैं व्हाट्सअप, जैसे व्हाट्सअप सर्च करेंगे यहाँ से इस तरह से आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ से इस तरह से शो कर देगा। शो करने के बाद फिर यहाँ से देखते हैं आप में शो करेगा फोर स्टॉप का ऑप्शन, तो फोर स्टॉप कर लीजिएगा। उसके ऊपर से स्टोरेज का ऑप्शन शो करेगा, जो देखते हैं स्टोरेज है, तो यहाँ से स्टोरेज ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे स्टोरेज ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको शो करेगा कैच का ऑप्शन, क्लियर कैचेस का ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर डाटा ऑल करेंगे तो इससे क्या होगा फ्रेंड, इस एप्लीकेशन से लॉग आउट हो जाएंगे तो फिर से मोबाइल नंबर डाल के लॉग इन करना पड़ेगा। तो यहाँ से इस तरह से कर लेना है। उसके ऊपर फिर यहाँ से आपको बैक हो जाना है। जिसे देखते हैं हम बैक हो जाएंगे। जैसे बैक होंगे उसके ऊपर फिर आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ से आपको सर्च करिएगा व्हाट्सअप। जैसे देखते हैं हम व्हाट्सअप सर्च करेंगे, उसके ऊपर से देखते हैं हमारा व्हाट्सअप आ चुका है। उसके ऊपर से अपने व्हाट्सअप को जो भी बग रहता है, प्रॉब्लम रहता है, फिक्स करने के लिए अपने व्हाट्सअप को अपडेट कर लीजिएगा। जैसे देखते हैं फिर हमारा यहाँ से कम्प्लीटली अपडेट हो रहा है। तो जैसे इस तरह से आपको 3%, 2%, 4%, 10% इस तरह से आपका कंप्लीट अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद फिर से अपने व्हाट्सअप को ओपन करिएगा, अपने फ़ोन को बंद करिए। चलिए हमें वेट कर लेते हैं। जैसे देखते हैं फ्रेंड हमारा कम्प्लीटली यहाँ से अपडेट हो चुका है। जैसे अपडेट हो जाएगा उसके ऊपर फ्रेंड आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आपको बैक हो जाना है। जैसे देखते हैं बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद अपने मोबाइल को पावर बटन को दबाएगा, उसके ऊपर से यहाँ से रिबूट होगा, उसके ऊपर से आपका फ़ोन बंद होगा। फ़ोन बंद होने के बाद फिर से अपने फ़ोन को ऑन करिएगा। जैसे देखते हैं कम्प्लीटली हम कर चुके हैं। उसके ऊपर फ्रेंड आप अपने व्हाट्सअप को जैसे कॉल करेंगे 100% आपका कॉल लगने लगेगा और आपका जो भी कॉल रहेगा, आपको कॉल से बात कर रहे हैं, आवाज़ नहीं आ रही थी, बिल्कुल आसान तरीके से बात करने लगेंगे। तो फ्रेंड तरीका कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा फ्रेंड कि हमारी नई नई वीडियो आपको हमेशा मिलती रहेगी। वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।